तो लो भाई मैंने कैसा सब लोग स्वागत है आपका हमारे एक शॉर्ट से व्लॉग में। और यहाँ पर मैंने ऑर्डर किया था एक माइक और अभी मैं उसको कर रहा हूँ अनबॉक्स। और यहाँ पर हमारा जो बॉक्स है कुछ ऐसा देखने में लग रहा है। और मैंने एक मतलब ये जो माइक है इसको मैं वायरलेस ऑर्डर किया था। और यहाँ पर हमको ट्रांसमीटर हमारा माइक देख सकते हैं, यहाँ पर विंडशील्ड और यहाँ पर एंड्रॉइड के लिए रिसीवर। एंड अगर जो आपको इसका रिव्यू देखना है तो मेरे चैनल में जाके आप इसका रिव्यू देख सकते हैं आने वाले व्लॉग्स में। और यहाँ पर हमको साथ में आईफोन्स के लिए मतलब रिसीवर भी मिलता है अलग से, हमको चार्जिंग केबल भी मिल गया है। ये रहा हमारा विंडशील्ड भाई, बहुत सॉफ्ट सा ये। एंड ये रहा यूजर मैनुअल, इसका कोई काम भी नहीं, इसको हम फेंक देते हैं। तो ठीक है, आज के इस वाले मतलब शॉर्ट्स ब्लॉग में इतना ही। मिलते हैं जल्दी किसी और ऐसे ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।